एयर कंडीशनर की कोई ज्यादा कॉम्प्लेक्स इंजीनियरिंग नहीं होती है, स्टार्टिंग होती है कंप्रेसर से। एयर कंडीशनर का हार्ट यही डिवाइस होता है और इस कंप्रेसर के अंदर आज के मॉडर्न टाइम के अकॉर्डिंग एक एनवायरमेंट फ्रेंडली गैस भरी जाती है जिसको R32 बोलते हैं। इस गैस को रेफ्रिजरेंट भी बोल सकते हैं। जब कंप्रेसर इस गैस को कंप्रेस करेगा तो इसका प्रेशर बढ़ने लगेगा जिसकी वजह से टेम्परेचर भी बढ़ने लग जाएगा और जब गैस कंप्रेसर से बाहर निकलेगी तो इसका टेम्परेचर होगा 80 डिग्री सेंटीग्रेड। अब इस